दोस्तों आपको जो ये रास्ता दिखाई दे रहा है पहले कुछ इस तरह से था और इस रास्ते को बनाने के लिए मुझे कितना दिन लगता है और इसे कैसे बनाता हूँ चलिए आपको इस ब्लॉग में दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस रास्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम रेम बना लेते हैं और मशीन को अच्छे से बैठा लेते हैं ताकि मशीन अपने जगह से हिले ना और गाड़ी आराम से लोड हो जाए। इसी तरह से मिट्टी और पत्थर को लोड करते हुए बकेट के सहारे इस रास्ते को लेबल करते हुए यहाँ तक आ जाता हूँ। और इस रास्ते को बनाने के लिए ना जाने मुझे कितने सारे पेड़ों को जड़ से उखाड़ना पड़ता है और ये पेड़ को मैं इसलिए उखाड़ रहा हूँ क्योंकि ये रास्ते में पड़ रहा है और ये कांट का पेड़ है। और इसी तरह से पेड़ को उखाड़ते हुए मिट्टी को लोड करते हुए मैं यहाँ से रास्ता बना देता हूँ और मुझे रास्ता बनाने में लगभग 5 दिन लग गए। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके मेरे इंस्टा को फॉलो कर लेना।